अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करते हैं सब बेखैर आफियत से होंगे। मैं आपका दोस्त शहनवाज आज एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। आज रमज़ान का तीसरा रोज़ा है, मंगल का दिन है। साहिवाल मंडी की आप देख सकते हैं कि क्या कंडीशन है। कस्टमर तकरीबन ना होने के बराबर है और जानवर भी इतने ज़्यादा नहीं आए हैं, क्योंकि अभी जो गंदम की कटाई है वो भी शुरू हुई है और रमज़ान भी चल रहा है, तो उस वजह से ना तो ज़्यादा कस्टमर है और ना ही ज़्यादा जो है जानवर आए हैं। तो बहरहाल वीडियो बनाते हैं जी, वीडियो तफसील से बनाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारा यूट्यूब का चैनल वाजिद अली गॉट फार्म ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बने बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। हमारा फेसबुक का पेज वाजिद अली गॉट फार्म है, उसे भी फॉलो करें। ग्रुप भी बनाया हुआ है वाजिद अली गॉट फार्म के नाम से, बकरी फार्म साहिवाल के नाम से ग्रुप बनाया हुआ है। रेट लेने की कोशिश करते हैं, जैसे कोई अच्छे जानवर मिलते हैं। ये एक बकरी खड़ी है जी, माशाल्लाह ज़बरदस्त हाइट लेंथ में है। ये भाई लेकर आए हैं, इनसे जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। की ना है अपना? कित्थों आए हो? पाकपतनों। किन्ने जानवर ने अपने को? 5-6। दूजे कित्थे ने? ए जी बकरी फड़ी मूँह किस तरह है? 6 दांदे ते गब्बा ने किन्ने दिनों की? 20 दिन लैगी। तो की मंगते हो? 1,60,000। 1,60,000 मांग रहे हैं जी। ठीक हो गया जी, कबाड़ा काफ़ी है बकरी का। प्यार मोहब्बत कितनी करेगा? पूरे 1.5 लाख। और गुंजाइश नहीं करेगा? नंबर 10 अपना। 0302 35 99 757। तो ये भाई हैं जी, इनके पास ये बकरी खड़ी है, ज़बरदस्त साइड लेंथ में है। बाकी आपको रेट लेकर दिए, मज़ीद जो है आप भाई से कर सकते हैं जी रब्ता। हाइट कितनी है जी? कन्फर्म है 42? मुश्किल है, मेरा ख्याल 40-41 होएगी हैं। 40-41 हाइट है मेरे अंदाजे में। बाकी रेट आपको लेकर दिया है और रेट भी माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा उन्होंने मांगा है। बाकी जो भाई लेना चाहे वो रब्ता कर सकता है। इसके अलावा कोई जानवर देखते हैं जी। माशाल्लाह जी ये एक बकरी है जी, हैवी साइज़ में है। फेस चेक करें जी बकरी का, कलर प्रिंट देखें जी। अस्सलाम वालेकुम। की ना है अपना भाई का? काशिफ अली। कित्थों आए जी? 98 लक्का वाला। ये इधर यारिफ रोड के ऊपर ही है जी। ये जी चेक कर सकते हैं माशाल्लाह। अच्छा ये मुंह किस तरह है? 8 दंद होगी। तो गब्बा ने किन्ने दिनों की? गारंटी शुदा है कि खाली है? गारंटी देगा खाली है ताड़ी। की मुल करना है? 2.5 लाख। प्यार मोहब्बत कितनी? किन्ने तक हो जाएगी? 2:20 हो जाएगी। और गुंजाइश करेंगे कि नहीं? ठीक हो गया। नंबर है अपना? नंबर 0304 074 1098। दूसरी साइड करिए थी परे टोरी। 2 महीने की कन्फर्म जो है ठीक हो गया। बाकी फेस का ये जी एक बकरी है माशाल्लाह, 2 बच्चे इसके नीचे और ये भाई हैं, इनसे रेट लेने की कोशिश करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। की ना है अपना? मोहम्मद इमरान। कित्थों आए जे? आरिफ वाले। अच्छा ए जी बकरी है, मुँह किस तरह है? 6 दांत है। ठीक हो गया, 6 दांत। और ये नीचे क्या है इसके? दोनों नर हैं जी, माशाल्लाह। और बकरी के नीचे दूध कितना है? कभी नहीं निकाला, अंदाज़ा नहीं है अभी कितना का है थले? अच्छा जी। तो की मंगना है बकरी का बच्चों समेत? 1,10। प्यार मोहब्बत कितनी करेगा? पूरे लाख दी। और गुंजाइश कर लेगा? हो जाएगी गुंजाइश। और कितनी कर लेगा? 95,000 दी। 95,000 की जी। 2 नर है माशाल्लाह। दूसरे बच्चे को थोड़ा सा इधर करना बच्चे। ये जी चेक करें, दोनों जी नर हैं, बच्चे बड़े प्यारे हैं जी माशाल्लाह। बाकी बकरी का थन जैसा भी आप चेक कर सकते हैं। नंबर है अपने को? नंबर दसिए। 0301 19 6623।
ठीक हो गया जी। ये जी माशाल्लाह एक नागरे में बकरी है जी, बड़ी प्यारी चीज़ है माशाल्लाह। फेस कट बड़ा प्यारा है इसका, सोने वाली बकरी है। रेट लेने की कोशिश करते हैं जी। हाथ छोड़े फेस कट। चाचा जी की नाम है अपना? मोहम्मद निसार। कितों आए जे? बुरे वाले। अच्छा जी पट है मुँह किस तरह है? जवान 8 दंद होगी। तो सुहा किनवे दा ते की मंगदे जे? किन्ने दिनों तक सुएगी? प्यार मोहब्बत किन्नी करोगे? 140 दी। मजीद गुंजाइश करोगे? ये जी चेक कर लें जी, 140 का कह रहे हैं, उसमें भी मज़ीद गुंजाइश कर देंगे। ज़बरदस्त खूबसूरत फेस है माशाल्लाह, फेस बड़ा प्यारा है जी। बाकी जानवर अच्छा है, रेट आपको लेकर दिया। बाकी मज़ीद आप इनसे जो है ना रब्ता कर सकते हैं जी। माशाल्लाह ये जी एक ब्रीडर है जी नागरे में माशाल्लाह जी। ये चेक करेंगे जी, ज़बरदस्त चीज़। अस्सलाम वालेकुम। क्या नाम है जी? मोहम्मद नदीम। मोहम्मद नदीम। अच्छा है जेड़ा बच्चा है बकरा है, मुँह किस तरह है? 8 दांत है मुँह से जी, 8 दांत है। हाइट लेंथ कितनी है? 44-60 है माशाल्लाह जी, ज़बरदस्त फेस में है। क्या रेट कर रहे हैं नदीम भाई? 1.5 लाख। रेट 2 लाख है जी, फाइनल 1.5 लाख। मज़ीद इसमें गुंजाइश होगी कि नहीं? मज़ीद गुंजाइश भी हो जाएगी। ये जी चेक कर लें जी माशाल्लाह, 44-60 है। नंबर बताएं नदीम भाई। 0311 8610-101 है जी। ब्रीडर चेक करें जी माशाल्लाह, वो भी देखते हैं। ये नागरे में है जी माशाल्लाह, ज़बरदस्त हाइट लेंथ में है। इसके अलावा जी ये एक मक्खी चीने में है माशाल्लाह जी, बहुत ही हैवी जॉइंट साइज़ का है। नदीम भाई ये मुंह से क्या है? ये 6 दांत। हाइट लेंथ कितनी? 45-60 है माशाल्लाह जी। क्या रेट करेंगे इसका? प्यार मोहब्बत कितने तक? तकरीबन 180 का। मज़ीद गुंजाइश करेंगे? ठीक होगा जी। फेस कट इसका चेक करें, बाकी इसकी टांगें वगैरह देख सकते हैं। इसके कपूरे भी आपको चेक करवाते हैं। ज़बरदस्त हाइट। ये जी एक पट है माशाल्लाह, ये भाई लेकर आए हैं जी, बहुत ही प्यारी चीज़ है। अस्सलाम वालेकुम। की ना है? अली रजा। कितों आए हैं? 61 आर तो ये पट मुँह किस तरह है? दोंदी है। ठीक होगा, अभी दोंदी हो रही है, पहले खीरी थी, अभी आधा दांत निकाला है जी। क्रॉस वगैरह करवाई है कि नहीं? की मंगने है? प्यार मोहब्बत किन्नी करेगा? किन्ने तक हो जाएगी? थोड़ा जा आइडिया दे। 60 दी, 60-65 दी। इधर कहीं दूसरी साइड करी, छोड़ दे। ये जी चेक करें, खूबसूरत चीज़ है जी। बाकी चीज़ आपके सामने, क्रॉस नहीं हुई। नंबर है? नंबर 10 0341 70 61 915 जी। ये जी माशाल्लाह एक बकरी है जी, ज़बरदस्त चीज़ है। थन चड्डा इसका आपको चेक करवाते हैं, सुई हुई है ताज़ा, ज़बरदस्त आउट क्लास चीज़ है जी। इधर ये बच्चे नीचे छोड़े, ये दोनों नार है। कितने दिनों की सुई हुई है? आमने सामने करें उसको, इस साइड में करें, मुंह आमने सामने कर दें। ये जी चेक करें माशाल्लाह, बड़े प्यारे फेस हैं जी, बच्चों के बड़े प्यारे फेस हैं। दोनों नर हैं। 3 बच्चे थे, एक सेल कर दिया है। कितने दिनों के बताए हैं? 6-7 दिन के हैं जी। बड़ी आउट क्लास चीज़ है। बकरी मुंह से क्या है? 8 दांत हो गई है, अभी फ्रेश हुई है जी। दूध कितना बकरी के नीचे? 6 लीटर है। बच्चे को उठा के सीधा करें। दोनों टाइमों का कितना है? 6 लीटर गारंटी शुदा है।
इंज खड़ा करी, इंज इंज बस इधरले नूं इंज खड़ा कर, बस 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 बस। बकरी नूं फाड़, बकरी नूं फाड़। ज़बरदस्त चीज़ है जी माशाल्लाह, बहुत ही आउट क्लास की चीज़ है। अच्छा 6 लीटर है, रेट क्या कर रहे हैं बकरी का? 170 है। प्यार मोहब्बत कितनी करेंगे? 1.5 लाख की। मज़ीद गुंजाइश? नंबर है बताएं। 0309 7980 760 है जी। ये बकरी आपको दिखाई है जी माशाल्लाह, ज़बरदस्त चीज़ है। बाकी रेट आपको लेकर दिया। मज़ीद गुंजाइश जो है वो फ़ोन पर होगी, भाई से आप रब्ता कर सकते हैं और परचेज़ जिसने करनी हो कर सकते हैं जी। चीज़ बाकी बहरहाल जी बहुत अच्छी है और बड़ी खूबसूरत चीज़ है, ज़बरदस्त हो गया। इसके बाद जी ये भाई हैं जी, इसके पास ये 2 बकरियां, पूछते हैं रेट। अस्सलाम वालेकुम, की ना है? चनवेज। अच्छा जी बकरी है 2 दांत है, ये मादी इसकी है। कितने दिनों की सोई हुई है? तकरीबन 4-5 दिन हो गए। दूध कितना है बकरी के नीचे? 3 लीटर। 3 लीटर गारंटी शुदा है। की मंगना की? 55,000। प्यार मोहब्बत कितनी करेगा? फाइनल 50,000 दी। होर गुंजाइश करेगा? जी है वाली एक नारे, मुंह किस तरह? 4 दांत है। क्या रेट कर रहे हैं? प्यार मोहब्बत 55,000 50,000 की हो जाएगी। मजीद गुंजाइश होगी? मजीद गुंजाइश होगी, हो जाएगी। नंबर बताएं। 0312 65 95 95 672 है जी। रब्ता कर सकते हैं जी माशाल्लाह। इसी के साथ शाहनवाज को दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह जी नेक्स्ट वीडियो में हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।